Yesterday, we did exercise 1.1 wherein we saw how to find intersection, complementary ESRA events. But then from today the real chapter begins, where we would see the theory portion first a bit, and then we will start finding out the probability. The real chapter of probability now would begin. Go on to page number 16. We have equiprobable events. Do you see that? Now, what are equiprobable events? Pay attention. If I toss a coin, if I flip a coin, what are the chances of getting head and tail? Can I say it's equal chance? If I roll a die, what are the chances of getting 1, 2, 3, 4, 5, 6? Can I say again equal? Again equal. Can I say on a race track, agar 8 racer start kar rahe hain race, to sabki wo race finish karne ke chance kaise hain? Equal, because they are starting the race together, तो सबको equal chance दिया जा रहा है race complete करने के लिए, लेकिन उसमें से जो fastest है वो पहला आता है, तो again the starting of the race is again an equal probable events. तो equal probable events का मतलब क्या कि जो भी outcome आएगा उस event का, उस experiment का, तो सब outcome के आने के chance कैसे हैं? Equal है. हर एक आउटकम के आने के चांस कैसे हैं? इक्वल है. इसलिए उसको क्या कहते हैं हम? इक्वी प्रोबेबल इवेंट्स. क्या कहेंगे उसको हम? इक्वी प्रोबेबल इवेंट्स. यस और नो? यस और नो? स्मिथ, रीड लाउडली. इफ देयर इज नो अपेरेंट रीजन टू बिलीव दैट आउट ऑफ वन और मोर इवेंट्स ऑफ अ रैंडम experiment, any one event is more or less likely to occur than the other event, then the event are called an equiprobable event. मतलब कोई भी event के आने के ऐसा ज़्यादा या कम chance ऐसा नहीं है, सबके आने के chance कैसे हैं? Equal है, तो उसे हम क्या कहेंगे? Equiprobable. नीचे देखो diagram से मस्त एक समझाया है. In a circle देखो left वाला जो circle है, left वाला, उसमें देखो 1, 2, 3 तीनों को equal proportion में cut किया है. तो तीनों के आने के चांस कैसे हैं? इक्वल हैं. जबकि बाजू वाला डायग्राम देखो, राइट साइड वाला डायग्राम देखो, 1 को बहुत कम जगह, 2 को एकदम उससे थोड़ी ज्यादा, एंड 3 को सबसे ज्यादा जगह दी है. तो 3 के आने के चांस, तो वो इक्वी प्रोबेबल नहीं. बेटा गो ऑन टू पेज 16 एट द बॉटम. द मैथमेटिकल डेफिनेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी, मार्क इट अ वन मार्कर थियरी, वेरी इंपॉर्टेंट. A one marker theory, mathematical definition of probability. Mathematical definition of probability. Burauddin, read loudly. Mathematical definition of probability. Suppose there are total n outcomes in the finite sample space. But I have understood, I have made you understood. What are finite sample space? Ki jinke outcomes hum count kar sakte hain. Bahut badhiya. Which are? Mutually exclusive. Raise your hand. But what was mutually exclusive? Raise your hand. What are mutually exclusive events? Hum bhul gaye. Bhukha mara daam ne. Raman, Raman. A intersection B is equal to none. Very good. A intersection B is equal to? Exhaustive events. A union B is equal to universal set. उसे हम क्या कहेंगे? Exhaustive. अभी तो बेटा सम शुरू नहीं हुआ है इस पर, तुम भूल जाओ, वो तो बनता है, तुम्हारा भूलना बनता है. And आगे पढ़ेंगे, if m outcomes among them are favorable for event A, then probability हम कैसे find out करेंगे? Formula m upon n, जिसका नीचे देखो क्या दिया हुआ है, favorable outcomes divide by the favorable outcomes divided by the total number of mutually exclusive, exhaustive and equiprobable outcome of a sample space. बेटा page number 17 पर जाओ, बेटा उसके 17 page पे लिख दो, it's a Bible page. बेटा Bible page बोले तो, बेटा it's a Quran page.
इट्स अ गीता पेज, बोले तो चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पेज है ये। अगर तुम चैप्टर में कहीं पर भी फंस गए हो, कहीं पर भी अटक गए हो, गो ऑन टू पेज नंबर 17। जैसे बेटा ये तीन ग्रंथों से हमको जीवन का मार्गदर्शन मिलता है, उसी तरह से ये 17th पेज से तुमको प्रोबेबिलिटी के चैप्टर में मार्गदर्शन मिलेगा। आर यू गेटिंग? आर यू गेटिंग? लेट्स रीड वन बाय वन। द अजम्पशन ऑफ द मैथमेटिकल डेफिनेशंस आर एज फॉलोस। पहला, द नंबर ऑफ आउटकम्स ऑफ अ सैंपल स्पेस ऑफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट विल बी फाइनाइट। द आउटकम्स विल बी नोन टू अस डेफिनेटली, तभी तो वो रैंडम एक्सपेरिमेंट है। And outcomes of this random experiment are equi. What do you mean by the word equiprobable? के सबके आने के चांस। अब देखो, some of the results of the probability we are accepting without proof. बेटा first वालों आज भाई बुरा होते हैं, first वालों। For the value of probability P A for any event A in the sample space U is 0 to 1. It's 0 to 1. बाजू वाला underline करो। Thus, 0 is less than P of A is less than equal to 1. एक mark की theory, एक mark की theory, one marker MCQ. कहना से probability A, हम जो अभी यहाँ पर sum start करेंगे probability के, हमेशा उसका answer 0 से 1 के बीच में ही आएगा। हमेशा आंसर किसके बीच में आएगा? और मैथमेटिकली देखो उसको डिनोट कैसे कर रहे हैं हम। 0 लेस देन इक्वल टू पी ऑफ ए लेस देन इक्वल टू 1। आर यू गेटिंग? आर यू गेटिंग? इसलिए हमेशा प्रोबेबिलिटी के जो भी हम सम करेंगे आंसर किस में आएगा? 0 से 1। उसके अगर बाहर चले गए तो हम समझ जाना प्रोबेबली और आंसर इज रॉन्ग। ओके, प्रोबेबली द आंसर इज रॉन्ग। सेकंड वर्ड, मच द प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इंपॉसिबल इवेंट। बट व्हाट वाज इंपॉसिबल इवेंट? कैन आई से व्हिच इज फॉर श्योर अकर हो ही नहीं सकता है। तो देखो उसका प्रोबेबिलिटी तुम्हारे मार्क्स से है। द प्रोबेबिलिटी ऑफ इंपॉसिबल इवेंट इज 0। आगे माचो, the probability of certain event will always be equal to क्या से गणेश विसर्जन का मैंने इसमें एग्जांपल दिया था। बेटा गणेश विसर्जन हो गया। अरे बोलो ना यार कि गणेश विसर्जन बाकी है। तो कहना से इट वाज अ सर्टेन इवेंट, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या आएगी? 1। अभी 29 से नवरात्रि शुरू होगी, सर्टेन इवेंट होगी, तो उसकी प्रोबेबिलिटी इज ऑलवेज 100%। दस एच पची। फोर्थ वाला अंडरलाइन करो, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट का फॉर्मूला क्या है? कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट प्रोबेबिलिटी ऑफ ए डैश इज इक्वल टू 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। फिर इफ ए इज अ सबसेट ऑफ बी ऑफ टू इवेंट्स ऑफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट, ए इज अ सबसेट ऑफ बी। व्हाट डू मीन बाय द वर्ड दिस ए इज अ सबसेट ऑफ बी? कहना है से ए में जो एलिमेंट्स है वो बी में तो है, लेकिन बी में उससे ज्यादा भी हो सकते हैं। तो ए इज अ सबसेट ऑफ बी, मतलब बी में से कौन निकला है? ए। बी में से कौन निकला है? ए। सो देखो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? प्रोबेबिलिटी ऑफ ए विल बी लेस देन और इक्वल टू बी ऑफ बी। एंड बी माइनस ए का फॉर्मूला क्या लगेगा? प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। बेटा सिक्स्थ वाले में से बहुत सारे एमसीक्यू बन के आएंगे, बहुत सारे। देखो ए इंटरसेक्शन बी की प्रोबेबिलिटी हमेशा कम होगी किससे? प्रोबेबिलिटी लेस देन इक्वल टू ए। देन ए इंटरसेक्शन बी की प्रोबेबिलिटी विल बी ऑलवेज लेस देन और इक्वल टू पी ऑफ बी। देन प्रोबेबिलिटी ऑफ ए विल बी ऑलवेज लेस देन ए यूनियन बी। देन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी विल बी अगेन लेस देन और इक्वल टू ए यूनियन बी। अब बेटा ये अपने नोटबुक में लिखो फॉर्मूला नेक्स्ट वाले कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू ए यूनियन बी द होल कॉम्प्लीमेंट विच इज 1 माइनस ए यूनियन बी। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट इज ए इंटरसेक्शन बी द होल कॉम्प्लीमेंट विच इज 1 माइनस ए इंटरसेक्शन बी।
बेटा टेक्निकली दिस इज सेड टू बी डी मॉर्गन्स लॉ. इसको हम क्या कहते हैं? डी मॉर्गन्स लॉ. बहुत कम सम में देखने को मिलेगा तुमको ये, लेकिन करना है. दिस इज डी मॉर्गन्स लॉ. ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, उसे हम सिंप्लीफाई अगर करें तो इट विल बिकम प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी द होल कॉम्प्लीमेंट. और इसको सिंप्लीफाई कैसे करने का? वन माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी. बेटा 17th पेज में जो जो लिखा है सब सब अपने को याद करना पड़ेगा. ठीक है? ठीक है. फिर जरा देखो a माइनस बी का फॉर्मूला दिया है डिफरेंस इवेंट का. हैव वी नॉट डन दिस डिफरेंस इवेंट? डू यू रिमेंबर हमने बॉक्स किया था डिफरेंस इवेंट के फॉर्मूलास को? देखो वापस आ रहा है. a माइनस बी का फॉर्मूला क्या है? देखो a इंटरसेक्शन b डैश या तो p ऑफ a माइनस a intersection b. There was one more formula if you remember. a union b minus b. अगर एक और formula याद था तो कहाँ है सर? पता ना मेरे को कुछ याद नहीं है. गधे हैं हम, गधे. पेज नंबर 8 पर जाओ. 8 पर डिफरेंस इवेंट a माइनस b का देखो वहां पर फॉर्मूला दिया है. डिफरेंस इवेंट मिला, हमने बॉक्स करके भी रखा था बट देन इट डिडंट केम आउट ऑफ द बॉक्स. अरे बेटा मिला. पेज नंबर 9 पर ऊपर देखो b माइनस ए का भी फॉर्मूला हमने बॉक्स करके रखा है. तो सर उसको बस बॉक्स बन के ही रहने दो, बाहर नहीं निकलेगा वो फॉर्मूला, उधर ही रहेगा. सो व्हाट वाज द फॉर्मूला? b माइनस ए इंटरसेक्शन b डैश. हाँ देखो ध्यान से, मैं तो देख ही रहा हूं, तुम देखो, मैं तो कुछ भी बोल रहा हूं तुम सुन ले रहे हो. क्या आएगा b माइनस ए का? a डैश इंटरसेक्शन b या तो फिर p ऑफ b माइनस a इंटरसेक्शन b या तो तीसरा फॉर्मूला a यूनियन b माइनस a. अरे बेटा लास्ट वाला जरा पेज नंबर 17 पर, लास्ट वाला वन मार्कर सम है वो, कि जीरो की प्रोबेबिलिटी विल बी लेस देन a इंटरसेक्शन b, उसकी प्रोबेबिलिटी विल बी लेस देन a, देन उसकी प्रोबेबिलिटी विल बी लेस देन इक्वल टू a यूनियन b. अरे चलो इट विल बी p ऑफ a. बट उसको बॉक्स कर लो, उसको भी बॉक्स कर लो. एक मार्क का वो सम है वो, ए वन मार्क का सम है वो जो तुमसे हो जाएगा. यार क्यों ऐसा क्यों कर रहे हो यार? 17 पेज पे जाके देख के लिख लेंगे दोबारा, अपने को कहां टेंशन है, बुक तो खुली से रखने की. पेज नंबर 25 पर आ जाओ. चलो पेज नंबर 25 एक्सरसाइज 1.2 मिला बेटा. एक्सरसाइज 1.2 मिला. लेट स्टार्ट द सम, द फर्स्ट सम. कम ऑन, व्हाट डज इट सेज द फर्स्ट सम? नाउ वी आर डूइंग द प्रोबेबिलिटी. ओके, अ बैलेंस्ड कॉइन इज टॉस्ड हाउ मेनी टाइम्स? फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ द फॉलोइंग इवेंट्स. बेटा गिव मी द सैंपल स्पेस ऑन योर ओन. तीन कॉइन के सैंपल स्पेस. Thank you.
equal space find kiya? यहाँ पर ध्यान, balanced coin is tossed 3 times. बेटा the balanced coin is tossed 3 times. So बेटा 3 times अगर मैं coin toss करूँ तो जरा outcomes देखो. H H H H T H T H T H H. Then H T T T H T T T H and T T T. So total कितने outcomes हैं? So वो यहाँ पर लिख देंगे कि मेरा n is equal to 8. The total outcomes of the sample space is equal to 8. The total outcomes of the sample space is equal to how much? 8. The total outcomes of the sample space is equal to how much? 8. बड़ा इवेंट फर्स्ट जरा देखो क्या बनाने के लिए बोला है इवेंट. सो लिखना शुरू करेंगे. लेट ए बी द इवेंट, लेट ए बी द इवेंट ऑफ गेटिंग ऑल 3 heads. लेट ए बी द इवेंट ऑफ गेटिंग ऑल 3 heads. So, बेटा इवेंट ए इज ऑल 3 heads, तो कौन सा आउटकम आएगा? एच एच एच. तो कहना है देयर वॉज ओनली वन फेवरेबल आउटकम. तो इसमें लिखो एम इज इक्वल टू 1. ओके, सो देयर फोर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या आएगा? एम अपॉन एन विच इज 1/8. प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या आएगा? 1/8. बेटा पता चला कैसे ढूंढी मैंने प्रोबेबिलिटी? द फेवरेबल आउटकम्स डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. द फेवरेबल आउटकम्स डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. द फेवरेबल आउटकम्स डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. सेकेंड वन. लेट बी बी द इवेंट of not getting single head. Let B be the event of not getting a single head. बेटा एक भी head आना नहीं चाहिए. So बेटा एक भी head कब नहीं आएगा? क्या से जब सारे outcomes will be T T T. So again it is 1. So probability of B will be M upon N, which is again 1/8. Again it will be 1/8. बेटा थर्ड वाला ट्राई मारते हैं. चलो थर्ड वाला. Let C be the event of getting, क्या लिखा है? एटलीस्ट 1 head. बट आई ऑल्सो प्रे फॉर यू दैट एटलीस्ट यू गेट 1 head. बेटा एक हेड एटलीस्ट आना चाहिए. बोले एटलीस्ट बोले तो एक या तो एक से एक या तो एक से ज्यादा. तो मुझे आउटकम जरा गिनाओ. ट्रिपल एच चले? लिखना शुरू करो. ट्रिपल एच एटलीस्ट 1 मतलब इट कैन बी 1 or more than 1. एच एच टी चले? लिख डालो. एच टी एच टी एच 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 टी टी एक ही है उसमें, एक ही है. चले एटलीस्ट चाहिए था ना, तो चले. टी एच टी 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 एच बेटा टी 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 तो ना आएगा ना, उसमें तो एक भी हेड नहीं है. तो टोटल कितने आ रहे हैं? एम 7 आउटकम्स आ रहे हैं. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सी एम अपॉन एन विच इज 7/8. बेटा इट्स 7/8. बेटा फोर्थ, कम ऑन. लेट डी बी द इवेंट, let D be the event of getting
बेटा मोर देन वन हेड. चलो बेटा राक्षसो यू आर गेटिंग मोर देन वन हेड. बेटा मोर देन वन हेड माने कितने हेड? एक से ज्यादा. बेटा मोर देन वन हेड मोर. सो आउटकम क्या आएंगे? मोर देन वन हेड एच एच टी एच टी एच टी एच एच अने एच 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 भी चले ना. गेटिंग मोर देन वन हेड. तो बेटा चार आउटकम आएंगे, चार आउटकम आएंगे. सो बेटा प्रोबेबिलिटी ऑफ डी कैसे मिलेगी? प्रोबेबिलिटी ऑफ डी इट्स 4/8 विच यू कैन रिड्यूस इट टू 1/2. I don't mind that if you make it to 1/2, but you should understand how it becomes 1/2 because I'm not going to explain you that. 4/8 तक explain करने की जवाबदारी मेरी है. 1/2 तुमको बचपन से सीख के आने का था, so वो मैं नहीं कराऊंगा. Fifth वाला event उठाओ. चलो fifth वाला क्या है बेटा? Let E be the event. क्या चाहिए मुझे उसमें? क्या? बेटा what do you mean by the word at most one head? Let B, E be the event of getting at the most one head. But at the most one head. अरे बेटा बोलो ना यार. At the most one head. एट द मोस्ट वन हेड का मतलब क्या? पहले वो तो बताओ ना यार. एक या तो एक से बड़ा. एट द मोस्ट वन मतलब वन और लेस देन दैट. इट्स वन हेड और लेस देन दैट. सो बेटा एक या तो एक से कम. तो कैन आई राइट टी एच टी टी एच बजी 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 एच टी टी या तो एक भी ना हो तो भी चले. सो अगेन देर आर फोर आउटकम्स. एट द मोस्ट का मतलब वन और लेस देन. एटलीस्ट एटलीस्ट बोले तो वन और उससे ज्यादा. एट द मोस्ट वन या तो वन से. सो बेटा व्हाट इज माय प्रोबेबिलिटी? ई ई अगेन इट्स 4/8 विच कम्स टू 1/2. बेटा सिक्स्थ वन डू यू वांट टू ट्राई? गेटिंग लेस देन टू हेड्स. बेटा गेटिंग लेस देन टू हेड्स बोले तो एक हेड या तो एक भी नहीं. बेटा गेटिंग लेस देन टू हेड्स का मतलब क्या? आई शेड गेट वन हेड या एक भी नहीं? कि एक हेड तो चाहिए. क्या बोलते हो? Getting less than two heads मतलब I can have one head या तो एक भी नहीं. तो वापस यही वाले आउटकम आ जाएंगे. चेक करो जरा. yes. यही वाले आउटकम दोबारा आ जाएंगे. चेक करो. yes. Getting less than two heads मतलब I get one head और I get zero heads. तो बेटा यही आउटकम्स दोबारा आ जाएंगे E वाले. तो ये कौन सा इवेंट बना रहे हैं हम? F. तो लिखो बेटा लेट एफ बी द इवेंट. क्या है एफ बी द इवेंट? गेटिंग लेस देन टू हेड्स. बेटा वी आर गेटिंग लेस देन टू हेड्स. गधो. सो यही वाले आउटकम रिपीट में लिख डालो. 4/8 विच इज 1/2. एफ की बात क्या है बेटा? जी देखो इंग्लिश भी सिखानी पड़ रही है. बीसीटी भी सिखा रहा हूं मैं तुमको. लिखो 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 क्या आएगा द सेवेंथ वन. Let G be the event of getting what? Getting what? जरा check करो. Head and tail alternatively. But what do you mean by the word alternatively? Head पची tail पची पाछू head.
બેટા આવું ક્યારે આવે છે હેડ અને ટેલ અને પાછું હેડ એચ ટી એચ પછી ટી એચ ટી વેરી ગુડ પછી એવું આવે છે ના કેન આઈ સે ધેર આર ઓન્લી ટુ આઉટકમ્સ કે જહાં પર હેડ એન્ડ ટેલ આર કમિંગ ઓલ્ટરનેટિવલી બેટા ઇંગ્લિશ મેં ડુ યુ અન્ડરસ્ટેન્ડ ધ મીનિંગ ઓફ ધ વર્ડ ઓલ્ટરનેટિવલી ઓ માય ગોડ વોટ અ સ્કોલર બેચ સ્કોલર બેચ કોપી માર્ક સ્કોલર બની હૈ m upon n વાપસ તો ઇટ્સ 2 બાય 8 But I try out the 8th one, come on. But I 8th wala try karo na yaar. Kya hai ga let? But I let H be the event of getting more number of heads than tails. But are getting more heads than tails. But a try maro getting more heads than tails. I'm not doing this. Sir, ek hi elastic kar do na yaar. Aise kyun kar rahe ho? Please. Kya beta H event H. Let H be the event of getting what? More heads than tails. But more heads than tails. So, beta, can I say, yahan par zara dhyan, can I say more heads? To H-H-T? H-T-H? T-H-H? कहना है या तो तीनों ही एच एक भी टेल नहीं कहना से हेड ज्यादा टेल कम सो दो बार या तो हेड आ सकता है या तो तीन बार बहुत बढ़िया सो प्रोबेबिलिटी ऑफ एच का फॉर्मूला क्या बनेगा एम अपॉन है अगेन इट्स 4/8 विच इज 1/2 बड़ा ईमानदारी से बताओ चैप्टर लक कैसा रहा है लक कैसा रहा है डोंट वरी बेटा आफ्टर 2-3 लेक्चर्स यू वुड से कि द सर द प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस चैप्टर ऑफ मी पासिंग इन दिस चैप्टर इज इम्पॉसिबल इवेंट सेकंड वाला उठाते हैं बहुत इजी है सेकंड वाला चलो कॉन्फिडेंस बूस्टर टू बैलेंस डाइज आर थ्रोन साइमल्टेनियसली बेटा शकोनी Two balanced dice are so thrown simultaneously. तो बेटा दो dice के कितने outcome आते हैं? 36. सर लिख के बताऊं? बिल्कुल नहीं. किस तरह से लिखेंगे हम? 1-1, 1-2, ... 6-6. सीधा अबे क्या तुमको लिखना है तो मैं बोलूं मैं wait करता हूं. मेरे में लिखने का patience नहीं है. ऐसे लिखते रहने का वो बेकारों की तरह अनएम्प्लॉयड की तरह 1-1, 1-2, 1-3, 1-4 उससे बेटा हम इवेंट बनाने में बुद्धि चलाए ना यार बेटा ये सैंपल स्पेस तुमको आता है ऐसा मैं मान के चल रहा हूं कहीं ऐसा ना हो जाए बेटा टू बैलेंस डाइस का सम मैंने पूछ लिया तुम अपनी बैग में से डाइस निकाल के देख रहे हो लाओ इसको रोल करके देखें क्या आएंगे आउटकम्स इवेंट ए उठाओ चलो इवेंट ए द सम ऑफ द नंबर्स ऑन द डाइस इज 6 द सम ऑफ द नंबर्स इज 6 बेटा अपने को रो वाइज जाने का रो वाइज पहला 1-1 का सीरीज आता है बेटा 1 में ऐसा कोई नंबर है जिसका टोटल करने पर 6 आवे 1-5 बहुत बढ़िया पची 2-4 3-3 नल्ला 3 नो सीरीज नहीं जवानू पची 4 नी सीरीज मा 5 नी सीरीज मा 6 मा कोई आउसे
बेटा सिक्स में तो कोई ना आवे तो टोटल आउटकम फेवरेबल कितने आ रहे हैं? पांच. बहुत बढ़िया. तो बेटा व्हाट इज पा? 5/36 लिया. बेटा पा इज 5/36. शाबाश. बेटा सेकेंड वाला डू यू वांट टू ट्राई? द सम ऑन द नंबर्स ऑन द डाइस इज नॉट मोर देन 10. बेटा द सम इज नॉट मोर देन 10. सो लेट बी बी द इवेंट. द सम ऑफ द नंबर्स इज नॉट मोर देन 10. बेटा इसमें मेहनत लगने वाली है तुम्हारी. करो करो करो. द सम इज नॉट मोर देन 10. क्या ना मैं ऐसा बोल सकता हूं वन की सीरीज के सारे आ जाएंगे? क्योंकि छेलू 1 6 એટલે એ બંને નું ટોટલ કરીએ તો 7 આવે. અને આઈ વોન્ટ નોટ મોર ધેન 10 તો 1 વાલે સારે. કેવા છે 1 વાલે સારે? તો ઇસ તરહ સે લખો બેટા 1 1 સે લેકે 1 6 તક બરાબર. પછી 2 કે સારે. ક્યું ક્યું ક્યું? કેવા છે 2 એન્ડ 6 કા અગર મેં કરું તો કિતના આયેગા? સો કેવા છે 2 1 સે લેકે 2 6 તક સારે. બહોત બઢિયા. बेटा ऐसा नहीं लग रहा है 3 6 के भी सारे आ जाएंगे? सो 3 1 से लेके 3 6 तक सारे. बहुत बढ़िया. बेटा 4 के सारे आ जाएंगे? 4 के सारे आ जाएंगे. बेटा 4 के भी तो सारे ही आएंगे ना. 4 + 6 = 10. एंड आई डोंट वॉन्ट मोर देन 10. तो 10 वो तो चले ना. सो बेटा 4 वाले भी सारे आ जाएंगे. तो बेटा 5 वाले? बेटा 5 वाले यहां से 5 5 तक आएंगे. अने 6 वाले? 6 4 तक. सारे लिखवा देते. बेटा कितने छूट गए? खाली 3 ही छूटे, बाकी सारे आ गए. सो ऐसा मैं लिख सकता हूं m is equal to 33. सो बेटा मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ b क्या जाएगा? m अपॉन n 33/36. बेटा इट विल बी 33/36. बेटा 33/36. बेटा व्हाट द से? बेटा सोचो मैंने तुमको 36 आउटकम लिखवाने से बचा दिए और वही दोबारा 33 ये बिहेंड बी में भी आ रहा था. लेकिन हमको कंसेप्ट को समझना है. मजदूर नहीं बनना है. तुमको बोलना है दीवार खड़ी कैसी होगी. मजदूरों की तरह दीवार मत खड़ी करो. उसके लिए लोग हैं. मजदूरों समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? ये हो गया इवेंट सी. करो चलो इवेंट सी. द सम ऑफ द नंबर्स ऑन द डाइस इज अ मल्टीपल ऑफ 3. द सम ऑन द नंबर्स ऑफ डाइस इज मल्टीपल ऑफ 3. बेटा द सम इज मल्टीपल ऑफ 3. बेटा 1 की सीरीज में ऐसा कोई नंबर है? 1 की सीरीज में 1 और 2. बेटा 1 प्लस 2 करूंगा तो कितना आएगा? 3. इज इट अ मल्टीपल ऑफ 3? या सो 1 2. अरे 1 5. 2 1 2 4. 5 1. पची 5 4. 3 की सीरीज में सर कहाँ है? साला खा गए 3 4 भी खा गए. क्या कर रहे हो सर? हमारी जैसी आदत क्यों लगा रहे हो? 3 की सीरीज में क्या आएगा? 3 3 3 6. 4 की सीरीज में 4 2 4 5. 5 की सीरीज 5 1 5 4. 6 की सीरीज में
बेटा 6 3 यानी 6 6, सो बेटा टोटल कितना हुआ, टोटल m कितना आया, 12, सो प्रोबेबिलिटी ऑफ सी विल बी m अपॉन n, 12 by 36, 12 by 36, बड़ा मुझे क्यों लग रहा है इवेंट ही तुमसे नहीं होगा, क्योंकि बेटा सी को भी हम कॉपी मारते देख रहे हैं। आई कैन सी यू डूइंग कॉपीइंग द थिंग्स, आई एम प्राउड ऑफ यू बेटा, आई एम जस्ट सो प्राउड ऑफ यू मैन। बेटा इवेंट ही क्या आया, द प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स ऑन डाइस is 12. But what do you mean by the word the product is 12? बोले तो कहना से मैं दो नंबर को मल्टीप्लाई करूं उसका आंसर क्या आना चाहिए, 12. वन की सीरीज उठाओ, ऐसे दो नंबर मल्टीप्लाई करने पर 12 आएंगे, टू की सीरीज, टू इंटू, सो बेटा टू की सीरीज में है ऐसा नंबर। बेटा तुमको पता चल रहा है, हमेशा मैं टू डाइस के कोई भी इवेंट बनाता हूं हमेशा मैं फर्स्ट सीरीज से शुरू करता हूं, उसमें कोई नहीं है, I go to the second series, I go to the third series, I go that way, and that is the right approach. And if your approach is right, you'll always get the correct answer. And that's my approach, right approach. 2 6 are 12. पची three नी series में? 4. बहुत बढ़िया. 4 नी series? 4 नी. 5 नी series? 5. 6 नी series? 2. चार ही item आ रही है. अरे बोलो ना यार. So can I say that will be 4 by 36? बेटा इसको तुमने कम करने का अपना ज्ञान नहीं दिखाया? Can I say 12 by 36 is 1 by 4? 1 by 3? कौन था 1 by 3? 12 by 36 is 1 by 3. बेटा 1 by 3 है guys, my mistake. 12 by 36 is 1 by 3. अरे यहाँ 4 by 36 छे. That's 1 by 9. अरे हाँ के ना, अरे हाँ के ना। बेटा थर्ड क्वेश्चन सॉल्व इट राइट नाउ, आई एम नॉट गोना डिस्कस इट ऑन बोर्ड, इट्स अ वेरी इजी सम, वी डिड दिस टाइप ऑफ सम यस्टरडे ओनली। थर्ड वाला ट्राई मारो, फैमिली में दो नल्ले, अ फैमिली विद टू चिल्ड्रन इज सिलेक्टेड, टू चिल्ड्रन कम ऑन, but select two children, with 2 children. Bida family is selected with 2 children. Bida, how many of you got the answer? I'm talking about probability and not the sample space. I'm talking about probability. इतने सारे हाथ कैसे ऊपर हो गए यार, मिलजुल के कर लिया क्या, इतने सारों का तो ना हुआ है। मैं करूं क्या, नहीं मुंह क्या बना रहे हो, कर लिया करो। बड़ा फैमिली विद टू चिल्ड्रन विल बी बॉय बॉय, कैन आई से बॉय बॉय, बॉय गर्ल, गर्ल बॉय एंड गर्ल गर्ल। Now event A में क्या चाहिए, मतलब मेरा n is equal to 4, ये पता चल गया। Yes. Now event A में क्या चाहिए, one child is a girl and one child is a boy. One
चाइल्ड बॉय एंड वन चाइल्ड गर्ल, तो बीजी सो मेरा एम क्या आया, सो मेरा व्हाट इज पा 2/4 व्हिच इज वेरी गुड. बेटा इवेंट बी में क्या चाहिए, बेटा इवेंट बी में क्या चाहिए, एटलीस्ट वन गर्ल. बेटा एटलीस्ट बोले तो एक या तो एक से, बेटा एक या तो एक से. सो बेटा पीबी क्या आएगा, इट विल बी 3/4. बेटा फोर्थ वाला ट्राई करो, द लास्ट सम फॉर टुडे, वेरी इजी, वेरी इजी. बेटा कितनों ने कर लिया, अच्छा अपना यू क्या है यहाँ पर, यू फर्स्ट 100 नेचुरल नंबर एटले 1 to 100, तो मेरा एन 100 है. अब इवेंट ए क्या चाहिए, द नंबर इज डिविजिबल बाय 7, द नंबर इज डिविजिबल बाय 7, तो आउटकम जरा चेक करो, 7, 14, 21, 28, 35, 42. क्या से तुमने पूरा 7 का टेबल लिख दिया, yes. कहां तक तुम गए, 98, 98, तो हाउ मेनी टोटल आउटकम, 14, 14, सो माय प्रोबेबिलिटी ऑफ ए विल बी 14/100. Sure. 14/100. उसी के जैसा फिफ्थ वाला सम इज योर होमवर्क, उसी के जैसा फिफ्थ वाला सम इज योर होमवर्क. पची इलस्ट्रेशन 11, इलस्ट्रेशन 12, बस कितने हुए, कितने हुए,